क्या आपको भी शोल्डर पेन की समस्या है और शुगर भी आपको है, तो उसके लिए आप क्या कि तो मतलब कि इसको क्या कि मूवमेंट कम करनी होती है। शोल्डर पेन की एक्सरसाइज आप ये वाली ऐसे नहीं करनी होती, मूवमेंट नहीं करनी होती, जिससे क्या कि दर्द बढ़ जाएगा। क्योंकि ये जो शोल्डर में क्या कि जो शुगर के क्रिस्टल होते हैं ना, वो जम जाते हैं। तो जैसे आप ज़्यादा मूवमेंट करोगे तो बहुत तेज़, बहुत भयंकर आपको दर्द होगा। तो इसलिए क्या है कि आपने ये मतलब कि क्रैपिट शोल्डर पेन में मूवमेंट नहीं करनी है।